हेलो गाइस, आज मैं फिर से आ गया हूँ एक नई वीडियो के साथ। और ये वीडियो अलग है, गेमिंग की नहीं है। एक अनबॉक्सिंग वीडियो बना रहा हूँ जो मेरे ईयरफोन्स है, बोट रॉकर्स। ये आपको दिखा देता हूँ। ये ऐसे है पैकेज में, और ये ग्रीन कलर के। ये और एक कलर आता है इसका ब्लैक, पर मुझे ग्रीन पसंद है इसलिए मैंने ग्रीन लिए। अभी मैं इसको अनबॉक्स करने वाला हूँ। अभी इसको पूरा निकाल देता हूँ। ये ऐसे दिखते हैं, ये पूरे मैग्नेटिक लॉक के साथ। अभी मैग्नेटिक लॉक निकाल देता हूँ। इतनी इनकी लेंथ है। आपको वो जो नॉर्मल ईयरफोन्स रहते हैं ऑक्स वाले, वो वैसा नहीं है, ये ब्लूटूथ वाला है। ब्लूटूथ वालों की लेंथ भी बहुत कम रहती है, ज़्यादा झंझट भी नहीं की है। वो सर्कल पैक आता है उसमें रखने का, वैसा कुछ नहीं है। अभी मैं आपको इसके फीचर्स भी बताने वाला हूँ, पर इसके पहले इसके साथ एक्स्ट्रा क्या क्या है मैं आपको वो बताऊँगा। एक इसका ऑक्स चार्जर, तो आपका चार्जर का जो ऊपर वाली साइड है वो निकाल के आप ये डाल के आप उसको चार्जिंग करवा सकते हो। अगर ये भी घूम गया तो दूसरे चार्जर से भी ये चार्ज होगा, पर इससे ज़्यादा फास्ट चार्ज हो सकता है। इसको खोल देते हैं। पहले तो इसके साथ एक मैनुअल आया है, वो आपको मैनुअल दिखा देता हूँ मैं। ये 3 मैनुअल आए, ये एक मैनुअल, ये 2 और ये 3 से 3 मैनुअल आया है। और इसमें ये देखो, इसमें आप पढ़ सकते हो 1 ईयर मैन्युफैक्चर वारंटी है, और ये इसका ऑक्स है, और इसके साथ एक्स्ट्रा बड्स भी आए। ये एक्स्ट्रा पैकेजेस आए इसके साथ। ये तो मेरे को लगा नहीं था कि आएंगे, और आगे के पैक में भी नहीं थे वो। तो फिर जब मैंने खोला ना, तो पीछे मेरे को कुछ तो ऐसा ये पैक दिख गया, ये ईयरबड्स का। फिर मैंने अगला देखा तो फिर ये सब दिख गया। इसको साइड में रख देते। अभी इसके फीचर्स की तरफ बढ़ते हैं। ये इसका आगे का मैंने आपको दिखा दिया था। ये सब वर्ड्स भी देख लेते। पहला तो फीचर है इसका वायरलेस है, ब्लूटूथ है। ब्लूटूथ से ब्लूटूथ 4.1 CSR 8635 चिप है। मैग्नेटिक लॉक है, मैंने आपको बताया था, आपको तभी भी फिर से दिखा देता हूँ। ऐसा है, मैग्नेटिक लॉक है। और फिर जो रहना चाहिए ईयरफोन्स में अच्छे गेमिंग के लिए, ऑडियो टेक्नोलॉजी, इससे दिखाता है कि ये बहुत अच्छे गेमिंग हेडसेट्स है। फिर IPS स्वेट, वो भी बहुत मेन है, क्योंकि गलती से अगर सडनली रेनफॉल हो जाए और आपने ये पहने रहेंगे तो फिर कुछ टेंशन लेने की बात नहीं है। IPS स्वेट है, और वाटर रेजिस्टेंट भी है, और मतलब ये रनिंग और जॉगिंग के लिए अच्छे है सुबह के वक्त। फिर HD साउंड विद सुपर एक्स्ट्रा बेस, ये कल आया था, तो फिर मैंने इसका टेस्टिंग किया, सुन के बहुत अच्छे से साउंड आया, मतलब एकदम कान में गूंज रहा था वो पूरा साउंड। ये भी एक अच्छा डिवाइस है कि दो फ़ोन से कनेक्ट हो सकता है। नॉइज़ कैंसलेशन है, इधर इसके बटन्स है। ये बीच में जो बटन है, ये पावर ऑन और ऑफ कर सकता है। ये साउंड इंक्रीज़ कर सकता है, ये साउंड डिक्रीज़ कर सकता है। ये जो है, ये नॉइज़ कैंसलेशन बोलते हैं इसको, साउंड डिक्रीज़ करना। फिर 10 mm डायनामिक ड्राइवर्स है, और फिर म्यूज़िक प्लेबैक है अप टू 6 आवर्स, मतलब 6 घंटे तक आप गाने सुन सकते हो। और अगर गलती से ये चालू रह गया, ये बटन गलती से चालू रह गया, तो फिर ये 10 घंटे तक चल सकता है। तो फिर इसका पूरा बॉक्स आप देख लीजिए। इधर एक डिस्क्लेमर भी दिया है, और इधर बॉक्स अच्छा था, कार्तिक आर्यन की फ़ोटो दी, मेरा फेवरेट हीरो है वो। ये तो मैंने आगे का पीछे का दोनों दिखा दिया अभी। और ये इसमें पैक्ड था पूरा,
आपने देखा ही होगा, पूरा इसमें पैक्ड था। और इसके पीछे ये सब फिक्स्ड था ऐसे, पूरा वो मैनुअल के साथ पूरा मतलब फिक्स्ड था इसके पीछे। इसलिए मेरे को थोड़ा कन्फ्यूजन हुआ कि कुछ बस हेडफोन्स ही मिले, बाकी कुछ नहीं मिला, पर सब मिला है मुझे इसमें। और इसकी प्राइस तो आप देख सकते हो, थोड़ी सी महंगी है इसकी प्राइस। MRP 2990, पर मैंने इसे सेल में लिया है, अमेज़ोन में सेल चालू थी तो फिर ये मुझे 1000 में ही मिल गया। सो आप भी इसे सेल में ले सकते हो, आपको 1000 में मिल जाएगा। और ये गेमर लवर्स और सॉन्ग लवर्स को बहुत सपोर्ट करेगा ये मेरा वीडियो, क्योंकि ये बोट रॉकर्स सबसे बेस्ट है, मैंने ट्राई किया है इसलिए बोल रहा हूँ। आप भी ट्राई करके देख सकते हो इनको। और इनका इंस्टाग्राम आईडी भी है, इनको फॉलो करके आप और डिटेल्स ले सकते हो इनसे, या ट्विटर में रहोगे, फेसबुक पे, वेबसाइट पे। सो आप इनका डिटेल्स लेने को ये सब इनके सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हो आप। और मैंने बोला था कि मतलब एक्स्ट्रा पैकेज में क्या आता है, ईयरफोन्स, USB चार्जिंग और मैनुअल। और इन्होंने ईयरबड्स का स्पेसिफिक नाम नहीं दिया है, सो मैंने बोल दिया कि ईयरबड्स भी आ जाते हैं इसमें। तो ये बोट रॉकर्स मुझे तो बहुत अच्छे लगे। अगर आपको भी अच्छे लगे तो फिर मेरा चैनल सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और शेयर कर देना। सो बाय गाइस। और आपको एक बात बता दूं कि इसमें आप स्कैन भी कर सकते हो, ये स्कैनिंग का है बस। सो इतने सारे फीचर्स है इसके, और ये बहुत अच्छे से भी आप कंफर्टेबल है बहुत। मैंने इसको लगा के देखा, और ये जो है आपको सवाल पड़ा रहेगा कि ये क्या है। सो ये जो कान का जो साइड का रहता है, इसमें ये एकदम सॉफ्टली बैठ सकता है और आपको कंफर्टेबल होगा, इचिंग विचिंग ऐसा कुछ नहीं होगा। सो इतने सारे थे इसके फीचर्स। बाय गाइस।